लें जी, आज करने लगे हैं फाइबर नेट सेट। वो हमारा नेट लगा हुआ था ना, वो हो गया ख़राब, सिग्नल नहीं आ रहे थे उसके। बुलाया अंकल को 4 दिन के बाद। अब्बा आया वापस। अब देखते हैं क्या करता है ये आज आगे। तार जो होती है ना इसकी बड़ी नाजुक होती है, शीशा सा होता है, थोड़ी सी बेंड पड़ जाए इसको ये टूट जाती है। बड़े प्यार मोहब्बत से इसको ये छीलना, फिर साफ़ करना और जोड़ लगाते हैं। ये देखें यहाँ पे इसको काट रहे हैं। अभी इस मशीन के अंदर रखेंगे इसको, फुल मालूमात देंगे आपको। चेक करें किस तरीके जोड़ लगता है इसको। ये इधर स्क्रीन पे शो हो रहा होता है साथ साथ। दूसरी साइड पे भी लगाना है अभी। इसको क्या कहते हैं भला तार को, ये वाली फाइबर? हाँ, पिस्टल। पिस्टल नहीं, चलो पुलिस पाइए थे। अच्छा दोस्तों की कहते हैं पिस्टल, पिक्टल तार इसको कहते हैं जी, पिक्टल तार। इसको साफ करके इसका जोड़ लगाएंगे इसके साथ। कटाई तो मारे यार आगे। फिर अभी इसकी कटाई करेंगे आगे से, जितनी जितनी चाहिए उतनी होती है, बाकी इजाफी जो होती है वो कट जाती है। ये देखें कट के ये डस्टबिन में चली जाती है, इसके साथ ही छोटा सा डस्टबिन है, इसको रखेंगे उधर। चेक करें, बहुत ब्रीकी वाला काम है, समझदारी वाला। ये देखें इधर जोड़ लगेगा। अब ये लग गया जोड़, सही लग गया साहब। नहीं आ रहा सिग्नल नहीं आ रहा, लो नहीं आ रहा बाबू। इधर जोड़ तो लग गया लेकिन सिग्नल नहीं आया, देखिए लो शो हो रहा है ऊपर। ये देखें जोड़ लगा दिए, दोबारा तोड़ दिए, सिग्नल नहीं आया। अब चेक करते हैं कहाँ पे मसला है, इसको दोबारा नहीं आ रहा है बाबू। अब एक वो ऊपर जोड़ है ये वाला, इसको खोल के चेक करेंगे। ये जो खंबे से एक वो आगे भी जोड़ है वहाँ पे, वहाँ से देखते हैं अब इसको क्या करना है। दोस्तों जनाब उनकी करना पड़ेगा। अब दोबारा जोड़ लगाने लगे हैं उसको चेक करने हुए। वो कह रहे हैं शायद ये पिक्टल ही ख़राब हो ये वाला। अब दूसरा पिक्टल लगाएंगे ये वाला, इसका उसके साथ जोड़ लगाएंगे। अब चेक करते हैं, इसकी भी करना पड़ेगा इसको ऊपर से साफ। तो जहाँ पानी था, जहाँ मैंने पाँव भी पानी में रख दिए थे, तो वो मुल्ला पान शाह भी, जहाँ हमने पता किया था कि यार वो पहले बड़े बंदे कैच करने चैनल बना सिग्नल। ये जी वो ब्लू वाली तार में तो नहीं सिग्नल पहुंचा। अब वो दूसरी ऑरेंज वाली तार लगाएंगे, उसके अंदर सिग्नल देखते हैं आ रहा है कि नहीं तो फिर वही कनेक्शन चेंज कर देंगे। फिर ये ऑरेंज वाली तार, इसको करेंगे अब साफ करने के बाद इसको भी कटाई होगी इसकी, और इसको अंदर रखते हैं वहाँ पे। तारें नहीं तोड़ती हैं। जी जोड़ लग गया। अब सिग्नल चेक करेंगे यहाँ पे ऑरेंज वाले में सिग्नल आ रहा है कि नहीं। यहाँ पे इसको हीट करेंगे, ये जो ऊपर लगाया नहीं इसके, ये अंदर मेल्ट हो जाएगा मजबूती के साथ, फिर जोड़ वगैरह टूटेगा नहीं।
हैं जी, ये देखें मेल्ट कर दिया उसने इसको, खुद ही का हीट हो गया। अब ये देखें फूके मार रहे हैं इसको। गरम है, ठंडी करके खानी है। गरम गरम नहीं खानी। ਆਪਾਂ ਹੋਰ ਹੀ ਚੈੱਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਬੜੇ ਸੀ ओ यार की चेक करा सिगरन तो चेक कर लेना जी। अगे सिगरन चेक करो वे ना चले। नेट तेरा चल जाना सीगा यार, ये डब्बे ने नहीं चलाउन दिता। कोई गल नहीं, तुम इतने ही आज चला के जाओगे। ये जी उधर लगाया जोड़, एक ये जोड़ है, ये तार इधर जा रही है ऊपर, देख रहे हैं लगा रहे हैं जोड़। उस खंबे से कनेक्शन है ये, वो सामने ये डब्बी नहीं लगी हुई, इसके ऊपर येलो येलो टेप है ये वाली, यहाँ से आ रहा है कनेक्शन, यहाँ से इस खंबे पे, खंबे से आ गए यहाँ पे। देखते हैं क्या करते हैं, लगा के ही जाएंगे यार। वहाँ पे लगाएंगे जोड़ इसको, वहाँ पे ले गए मशीन मशून, ये सामान पकड़ा रहा है, वो वाला जोड़ है यहाँ पे दीवार के ऊपर, वो वाला लगाएंगे। देख ले भाई, देख ले भाई, ठीक है जी सुबह के लगे हुए हैं, देख लें सूरज यहाँ पे था, यहाँ से घूम के वहाँ पे चला गया, अभी तक नेट नहीं ठीक हुआ। अब आ गए हैं बाहर खंबे पे, अंदर से कोई मसला नहीं था। यहाँ पे कर रहे हैं सेट, यहाँ पे कोई जोड़ शोड़ लगा रहे हैं, देखें अंदर करते हैं इसको सेट, ये लगा लें अंकल जोड़। अंकल को मरवा दूँ। चलें अब उस नेट सही होता है तो फिर दिखाते हैं आप लोगों को। लें जी दिन से हो गया जी हमें रात, सुबह से खप रहे हैं नेट के ऊपर, वहाँ पे कोई मसला नहीं निकला, वहाँ पे कर रहे थे ना पहले। मसला है जी यहाँ पे मसला मिला, यहाँ पे कोई जोड़ वगैरह जो है ना वो टूटा हुआ है। अब यहाँ पे तार वगैरह निकाल दिए, यहाँ पे चेक करते हैं इसको लगा के, यहाँ पे कह रहे हैं जोड़ टूटा हुआ है।